إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب. أحسن. गुजारिश करूंगा जनाब असर साहब से आए और मुख्तसर के वक्त में शोशखानी इब्रा सुन जाएंगे मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके बाद मोहतरम जनाब साबिर साहब स्वामी पेशवानी इब्रा सुन जाम देंगे। आप आजाद गुजारे जो बाहर खड़े हैं अंदर चले जाएंगे। अकेला वो शहंशाह
है अरम में पेशानी कर रहे हैं। भाई बताओ तो क्या पढ़ेंगे? अहमद सिया लेके आ
सियाले भी आते तो क्या होता, एक बार शर्मात पढ़े एक बार शर्मात पढ़े कर्ज के राह जा बजा हुसैन का है, कर्ज के राह जा बजा हुसैन का है, भाई ये भी एक मोजज़ा हुसैन का है। और अव्वले नूर से ज़हूर तलक सलवात पढ़ ले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। राजा कह रहे हुसैन का है और ये भी एक मोजज़ा हुसैन का है, और अव्वले नूर से ज़हूर तलक भाई मोतबर सिलसिला हुसैन का है, और करबला एक नुक्ते प्रकार करबला एक नुक्ते प्रकार, और ये जहां दायरा हुसैन का है, और जिसको तूफा खराज देते हैं, जिसको तूफा खराज देते हैं, और वो चराग़े वफा हुसैन का है। ये दूर ये मिसरा खास तौर से देखेंगे कि सूरे हम्द में तलाश करो, सूरे हम्द में तलाश करो भाई, बस वही रास्ता हुसैन का है, बस वही रास्ता हुसैन का है। बस दो शेर की ज़हमत है कि जुल्म जब थक गया तो चीख उठा, जुल्म जब थक गया तो चीख उठा, भाई क्या करूं सामना हुसैन का है, क्या करूं सामना हुसैन का है। ओ खालिके कायनात अब तो सुन, खालिके कायनात अब तो सुन, और ले तुझे वास्ता हुसैन का है, ले तुझे वास्ता हुसैन का है। मैं गुजारिश करूंगा मोहतरम आली जनाब मौलाना सैयद ज़मीन दरबार से, रिश्ता तमाम उम्र निभाती है करबला, रिश्ता तमाम उम्र निभाती है करबला, आसा रहे हयात बनाती है करबला, आसा रहे हयात बनाती है करबला, सीने पर दागे मातमे सरब लिए हुए मोमिन के साथ कब्र में जाती है करबला, मोमिन के साथ कब्र में जाती है करबला। और क्यों न मुस्तहकम इमारत हो कम शबीर की, क्यों न मुस्तहकम इमारत हो कम शबीर की, उसकी बुनियादों में सबरे ज़ैनब दिल की है, और हजरत ज़ैनब का दावा शाम के दरबार में कि तुम लूटोगे जन्नत तक मेरी जागीर है, हजरत ज़ैनब का दावा शाम के दरबार में कितना तुम लूटोगे जन्नत तक मेरी जागीर है। मैं मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम العلي العظيم
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقال الإمام الحسين عليه الصلاة والسلام أنا أدعوكم إلى كتاب الله وسنة نبيه فإن السنة قد أميتت وإن البدعة قد أحييت الصلوات بعد محمد وآله ابتدائے کلام میں گزارش ہے سورہ حمد اور سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم عارف حسین ابن فدا حسین ظفر علی ابن عارف حسین عنایت فاطمہ بنت ظفر علی اور جملہ مومنین و مومنات کی ارواح کو ایصال فرما امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے بصرہ والوں کے لیے خط لکھا اور اس خط میں امام نے اہل بصرہ کو اپنے قیام کے ہدف کو بیان کیا اور اسی میں حمد و ثناء پروردگار کے بعد یہ خط جو سات کاپی پر مشتمل تھا امام نے سیم مضمون کا خط سات کاپی تیار کی اس کے اور سات اہل بصرہ کے بڑے لوگوں کو بھیجا جو قبیلے کے سردار تھے مولا نے وہاں پہ ارشاد فرمایا انا ادعوکم الی کتاب اللہ و سنت نبیہ میں تمہیں قرآن اور سنت کی طرف بلا رہا ہوں فَإِنَّ السُنَّتَ قَدْ أُمِيتَتْ اس لیے کہ زمانہ وہ آ گیا ہے کہ سنت رسول کو مار دیا گیا ہے وَإِنَّ الْبِدْعَةَ قَدْ أُحْيِيَتْ اور بدعتوں کو زندہ کر دیا گیا ہے سماج میں رائج کر دیا گیا ہے اور میرے قیام کا ہدف اور مقصد یہی ہے کہ دوبارہ سے اس سنت کو قائم کیا جائے اور اسی لیے میں یہ جملہ بھی کہا کرتا ہوں کہ کربلا کو ماننے کے لیے ان لوگوں کو زیادہ آگے آنا چاہیے جو کہتے ہیں کہ ہم سنت پہ عمل کرتے ہیں اس لیے کہ اگر قیام حسین نہ ہوتا تو نہ سنت ہوتی نہ سنت کے نام سے کوئی منصوب ہوتا یہ کربلا ہے جس نے سنت کو زندہ کیا ہے یہ کربلا ہے جس نے پیغمبر کی روش کو زندہ کیا ہے امام نے ورنہ آواز دیا تو سنت مر چکی ہے جب سنت مر چکی تھی تو سنت کے نام والے بھی زندہ نہیں رہتے سنت کس نے زندہ کیا حسین ابن علی نے سنت کس نے بچایا حسین ابن علی نے مولا نے آواز دیا میں تمہیں کہاں بلا رہا ہوں قرآن کی طرف بلا رہا ہوں اپنی طرف نہیں میں اپنی طرف نہیں بلا رہا میں قرآن کی طرف بلا رہا ہوں
मौला अपनी तरफ क्यों नहीं बुला रहे? मौला आवाज देंगे, नहीं अपनी तरफ नहीं, मैं कुरान की तरफ बुलाऊंगा, कुरान का मालिक दुनिया को मेरी तरफ बुलाएगा। मैं दुनिया को अपनी तरफ नहीं बुलाऊंगा, जहां खुद की तरफ बुलाया जाता है वहां पे तस्करा बहुत दिनों तक जिंदा नहीं रहता। जहां अपनी तरफ और अपने नाम के लिए बुलाया जाता है वहां बहुत दिनों तक बाकी नहीं रहता। हम लोग अपनी तरफ बुलाते हैं, इमाम हुसैन अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, परवरदिगार की तरफ बुला रहे हैं। गला एक अजीब दौर से गुजर रहा है, गला और सीना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह की माइक अच्छा है और इंशाअल्लाह की अपनी बात को मुकम्मल करना चाहूंगा एक सलावत के जरिए से। साहब कौन सी सुन्नत मर चुकी थी? आलम इस्लाम को सोचना चाहिए कि इमाम हुसैन की सुन्नत की गुफ्तगू कर रहे हैं, कौन सी सुन्नत मर चुकी थी और किसे बचाने की कोशिश हो रही, किसे जिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं इमाम हुसैन। और मौला ने क़याम किया तो क्यों किया? बराबर आपने जुमला सुना, इमाम हुसैन ने क्यों क़याम किया, इमाम हुसैन क्यों आए? इधर तो मैंने से मैं अर्ज कर रहा हूँ, वही बनी उमैया ने क्या काम किया था इस्लाम में और इमाम हुसैन ने क्या काम किया है बनी उमैया की साजिशों को काउंटर करने के लिए। अभी मुंबई में भी इसी पर अर्ज करके आ रहा हूँ, बनी उमैया ने क्या काम किया था कि इमाम हुसैन को जरूरत पड़ गई कि हम क़याम करें? इसलिए कि वजूद इमाम हुसैन जरूरी है समाज के लिए, वजूद इमाम हुसैन बाबरकत है समाज के लिए। मौला आप अपनी जान बचाइए, आप हैं लोग देखेंगे कि नमाज रसूल जिंदा है, आप हैं लोग देखेंगे कि नमाज कैसे होनी चाहिए, आप हैं लोग देखेंगे कि रोजा कैसा होना चाहिए, आपको देख के लोग सुन्नत को तरतीब देंगे। मौला आप अपनी जान बचाइए, सब अपनी जान बचा रहे हैं, आप अपनी जान क्यों कुर्बान कर रहे हैं? हुसैन आवाज देंगे, जब तक हुसैन की जान बचाने से इस्लाम बच रहा था हुसैन ने जान बचाई, अब जरूरी है कि हुसैन जान कुर्बान कर दे ताकि दीन बचे, तो हुसैन जान कुर्बान कर देगा। मेयार हुसैन का जिंदा रहना नहीं है, मेयार इस्लाम का जिंदा रहना है। अगर इस्लाम की बका के लिए अहले बैत का बाकी रहना जरूरी है तो हसन सुल्ह करेंगे, अगर इस्लाम की बका के लिए अहले बैत को कुर्बानी देना जरूरी है तो हुसैन शहादत पेश करेंगे। एक और सलावत पढ़ दे मोहम्मद, बनी उमैया अपनी साजिशें कर रहे थे, क्या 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 बहुत सोच से मैंने अर्ज की है, उन जुमलात को आगे बढ़ाते हुए क्या किया था बनी उमैया ने और क्यों इमाम हुसैन ने क़याम किया। लोग कहते हैं ना, किसी आलिम दीन पाकिस्तान के आलिम दीन का एक जुमला है, दुनिया कहती है कि जब सारे सहाबा खामोश बैठे थे तो हुसैन ने क़याम क्यों किया, जब ताबेईन खामोश थे इमाम हुसैन क्यों क़याम किए करके आ गए यजीद के मुकाबले पे, वो भी बैठ जाते। वो आलिम अहले सुन्नत कहता है ये न कहो कि जब सब चुप थे तो हुसैन ने क़याम क्यों किया, बल्कि ये कहो जब हुसैन ने क़याम किया तो बाकी सब खामोश क्यों थे। इसलिए कि मेयार सहाबा नहीं है, मेयार साथे हुसैन है। सहाबा मासूम नहीं है, हुसैन मासूम है। सहाबा के लिए आयत तकीर नहीं आई, हुसैन के लिए आई है आयत तकीर। मैंने कुछ दिन पहले आयत तकीर में शामिल करते रहो कोई मौलवी शराब पीने वाला है, नऊज़ुबिल्लाह, या कोई भी गलत काम, तो लोग ये थोड़ी कहते हैं कि जमीर साहब खराब है, मौलवी ऐसे ही नहीं, सबको लपेट देते मौलवी ऐसे ही होते हैं। मैंने कई दफा अर्ज किया, अगर किसी गलत के गलत काम करने से सिर्फ बदनाम होती होती तो इतने ऐसे ऐसे अमीरुल मोमिनीन बने, अमीरुल मोमिनीन ऐसे ऐसे बनाए गए कि ओसामा बिन लादेन को भी अमीरुल मोमिनीन, बगदादी को भी अमीरुल मोमिनीन, बनी उमैया को भी अमीरुल मोमिनीन, बनी अब्बास को भी अमीरुल मोमिनीन। किसी की आस्तीनों से पहचाना जाता था कि फला खलीफा की आस्तीन है, किसी के शराब की बदबू से पहचाना जाता था कि उनका कपड़ा है, कोई शराब में टुक्की लगा देता था, ऐसे ऐसे लोगों को अमीरुल मोमिनीन बनाया गया। लेकिन आज भी जब लफ्ज अमीरुल मोमिनीन कहा जाता है तो एक मुकद्दस अली याद आते, बदकार याद नहीं आते।
यानी गलत लोगों की गलत हरकतों से ये अच्छा लकब अच्छा रहा बुरा न हो पाया। वैसे ही चाहे जितने गलत मौलाना आते चले जाए हमेशा मुकद्दस रहे सिर्फ नहीं होगी। एक सलाम अहमद सिर्फ गलत नहीं होती झूठे खुदा बने सच्चा खुदा रहा। फिरौन के आने से अल्लाह के ऊपर कोई हर्फ नहीं आया। नमरूद के आने से अल्लाह के ऊपर कोई हर्फ नहीं आया। झूठे रसूल बने सच्चा रसूल रहा। झूठे अमीरुल मोमिनीन बनाए गए सच्चा अमीरुल मोमिनीन रहा। कोई भी गलत आने से सच नहीं होता। आप बना दो आले बैत में क्यों शामिल कराने की कोशिश हुई इसलिए कि आले बैत में गलत लोगों को शामिल कराओ ये हरकतें करेंगे ही हरकत जिन्हें शामिल किया तो लोग कहेंगे कि इसका मतलब आले बैत को इंतजार को आले बैत ये फनी किया इसका मतलब आले बैत कुछ नहीं। आले बैत में छोड़ दो सकते हो मैंने कही ये जुमला अर्ज किया है आहले बैत में किसी को जोड़ तो सकते हो लेकिन जोड़ के भी एक महीने तक टिक न पाएगी। एक महीने तक टिक न पाएगी टिक ऐड कर दो लेकिन महीने के अंदर ऐसे अय्याम आ जाएंगे जहां पे न रोजा रख सकती है न नमाज पढ़ सकती है। खुद ये दलील हो जाएगी आया ही नमाज के विस्तार नहीं है ऐड कर दो बतूल कहां से लाओगे अजरा कहां से लाओगे। एक सलावत पढ़ते मोहम्मद सबको लेकिन देखिए 20-25 दिन चलेगा मानना उसके बाद जहां आयत तथहीर के खिलाफ बात हुई खुद ब खुद माइनस हो जाएंगे खुद ब खुद हट जाएंगे। तो ये साजिश थी कि इसमें ऐड किया जाए। बनी उमैया ने इतनी साजिश की जरूरी था कि हुसैन कयाम करें जरूरी था कि मौला कयाम करें वरना आप बिल्कुल पूरी तरीके से समझ लें नमाज आज भी होती ऐसा नहीं कि नमाज खत्म हो जाती लेकिन नमाज होती रूह नमाज न रहती सजदा होता रूह सजदा न होता। जुमे की पुत को हो जाती दो की चार हो जाती चलती रहती। ये साजिश बनी उमैया ऐसी थी। मौला ने आवाज दिया सुन्नत मारी जा चुकी है बिदत को जिंदा किया जा चुका है मैं बचाऊंगा। कौन कौन सी बिदतें हुक्म जारी किया हाकिम शाम ने देखो नमाज में बिस्मिल्लाह नहीं कहोगे तो सूरह अलहम्द या दूसरे सूरह से पहले बिस्मिल्लाह कहते हो आज से बिस्मिल्लाह नहीं कहा जाएगा और अगर कहोगे भी तो धीरे से कहना तेज ना कहना अगर कहोगे तो आहिस्ता कहोगे। नमाज में बिस्मिल्लाह अलहम्द का दूसरे सूरह का किसने जारी किया हाकिम शाम ने और मुत्तफिका किताबों में कोई है नहीं एक तरफा ही फैसला सुना दिया गया और एक तरफा ही लिखा गया मुत्तफिका किताबों में। और इसीलिए कह रहा हूँ कि सुन्नत पे अमल करने से पहले इस बात को देखना जरूर कि सुन्नत पैगंबर है कि सुन्नत हाकिम शाम है। जिस सुन्नत पे अमल कर बिस्मिल्लाह नहीं कहोगे क्यों बिस्मिल्लाह से तकलीफ क्या वजह है। जब ये उम्मत कहे बिस्मिल्लाह तो बे याद आएगा और जब कहेगी बे तो बे के नीचे का नुक्ता याद आएगा। बिस्मिल्लाह को चुप नहीं कराया जा रहा है अली की फजीलत को छिपाने की कोशिश है। एक तरफ उन्होंने कोशिश की छिपा दिया जाए इमाम अस्करी आगे बढ़े इमाम ने कहा मोमिन की 5 निशानियां हैं उस निशानी में एक अलामत ये है जब भी आओ तो हमद से पहले बिस्मिल्लाह बुलंद आवाज में कहना चाहे मगरिब की पढ़ो चाहे जुहर की पढ़ो अलहमद खामोश हो जाए बिस्मिल्लाह को खामोश न करना। एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद हमारे क्या नमाज फातिह में जोर सूरह खामोशी से लेकिन बिस्मिल्लाह जाहरन बुलंद आवाज इसे बुलंद आवाज में कहो। वो ये चाहता था इस्लाम की सूरत मस्त करते इस्लाम की शक्ल मस्त करते। नमाज ईदैन कहीं अजान होती है आज भी मेरा ख्याल है अजान अब नहीं होती कहीं। ईदैन में क्या होता है बुलाने के लिए
सिर्फ दो तीन जुमले कहे जाते हैं, सलात आइए, नमाज रेडी हो गई है, बिल्कुल सलात सलीदुल फित्र इदरा दो बार कह देंगे, बस तीन बार कहना मुस्ताब बुला लो। अजान तो नहीं होती ना, किसी खिलाफत में अजान नहीं थी, ना उला ना सानिया ना सालिसा ना दौर इमाम अली, लेकिन जब हाजी में शाम का दौर आया उसने कहा कि अजान हो, उसने कहा नमाजी दैन के लिए भी अजान दो, अजान बाकायदा अजान होने लगी। क्यों? एक नई बिदत। आज बिदत बिदत करने वाले का तारीख हमेशा अपने को समझ में आएगा बिदत क्या है, और फिर पुरानी तारीख और पहले वाली निर्धारित क्या है। इसे सुना तो बिदत की गुफ्तगू होती है, तो हमने आशा है असल बिदत को पहले पैगंबर शुरू खलीफा बनाया, पुरानी खलीफा बनाया, तो पहले क्या शुरू करते हैं जो हाकिम शाह की तरफ से थी, एक और बिदा को जो उसकी कोशिश और तलाश थी, उन्होंने चाहिए कि इमाम हसन को जलील किया जाए। कल मैंने एक रवायत दर्ज की थी, आज दूसरी रवायत दर्ज करना। उन्होंने चाहा कि हाकिम शाम ने इमाम हसन से सुलह कर ली है, और इस सुलह के अरसे में जो 10 साल गुजरा है, इसलिए इमाम हसन को जलील किया जाए। और उन्होंने समझा था कि इमाम हसन थोड़ा सा सॉफ्ट आ गया, इमाम अली के खिलाफ हम कर भी रहे हैं इतना नहीं कर पा रहे हैं, रसूल के खिलाफ हो नहीं सकता, जनाब ज़हरा रसूल की बेटी है इमाम हुसैन, वो कर्बला में कुर्बानी दे कि इमाम हुसैन जिंदा हो गए। अब एक इमाम हसन दिखते हैं, इनके खिलाफ अगर जो है रिवायतें जार की जाए तो काम हो जाएगा। और उन्होंने उस दौर जब इमाम हसन जिंदा इमाम हसन को जलील करने की कोशिश की, दास्तान में असर थी लतीफ़ा और इमाम हसन के उस कलामी मौजज़े पे दलील। हाकिम शाह के पास 5 लोग हैं बैठे हुए, उनके हवाले मवाले अम्र इब्ने अबू सुफियान, मैं नाम लूंगा एक एक, अम्र इब्ने आस, वही अम्र आस किसे याद नहीं, अदबा इब्ने उस्मान, या अम्र इब्ने उस्मान था या अदबा इब्ने अबू सुफियान, अम्र इब्ने उस्मान, अम्र इब्ने आस, अदबा इब्ने अबू सुफियान, वलीद और मुगीरा इब्ने शाबा, ये 5 लोग माविया के पास बैठे हुए हैं हाकिम शाम के पास। माविया से कहा, ए माविया, ए हाकिम, ऐसा करिए कि आप आए हैं यहाँ मदीने, अच्छा मौका है, हसन को बुला के हम लोग जलील करते हैं। इमाम हसन को बुलाएं, हम 5 लोग हैं, हम फुसहाए अरब में हैं, हम अच्छा बोल लेते हैं, हम अच्छा कलाम कर लेते हैं, हसन को बुलाइए, वो अकेले रहेंगे, हम एक एक करके ऑब्जेक्शन करेंगे, हसन बोल ना पाएंगे। आखिर में शाम ने कहा, सोच लो, इसलिए कि मैं जानता हूं हसन के रगों में लहू किसका है, उस बाप का लहू है जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता, उस माँ का खून है जो दरबार में आके हाकिम को खामोश कराना चाहती है, मैं जानता हूं, सोच लो। उन्होंने कहा, नहीं आप बुला लीजिए, हम मुकाबला करने वाले हैं। हाकिम शाम का बुला तो रहे, लेकिन मैं जानता हूं कि जब तक हम जलील ना होंगे वो वापस नहीं जाएंगे। इमाम हसन को बुलाया, और बुलाने के बाद उन बाजू हम डिबेट करना चाहते हैं आपसे, हम आपसे मुनाजरा करेंगे, बहस करेंगे, आपको जवाब देना पड़ेगा। इमाम ने कहा, अगर मुनाजरा ही करना था तो 5 लोग थे तो ठीक है, हम भी आदमी लेके आते, लेकिन कोई बात नहीं, हम इंसान को मोहताज नहीं, लेकिन हमारी शर्त मुनाजरा, हमारी शर्त है, हम अपनी शब्दों के साथ मुनाजरा करेंगे। एक ये चलता रहेगा, एक और सलवात आप बस मेरी तरफ मुतवज्जे, मुनाजरा सुने, लतीफ मुनाजरा, और कम बयान किया जाता है। यह मुनाजरा तो इमाम हसन ने आके हाकिम शाम उनके हवाली मवाली से किया था,
वो ये चाहते थे कि हम इमाम को जलील करें, उन्हें मालूम नहीं है इनके दर से इज्जत मिला करती है, यही सबको इज्जत दिया करते हैं, अल्लाह ने इन्हें अजीज बनाया है, परवरदिगार ने इनके चाहने वालों को अजीज बनाया है। तो ऐ हसन हम डिबेट करेंगे, मौलाना का दो शब्द, पहली ये कि जब तक मैं बोलूंगा तुम नहीं बोलोगे, जब तक तुम बोलोगे मैं नहीं बोलूंगा। दूसरी शर्त यह कि बाद में जो चीज कह रहा हूं उसे मानना पड़ेगा, उठ के जा नहीं सकते हो, यही बैठना पड़ेगा, उठ के जा नहीं सकते, इसलिए कि मैं जानता हूं भाग जाना तुम्हारी फितरत में है, मैं जानता हूं भाग जाना तुम्हारी फितरत में है, चले जाना तुम्हारी फितरत में, आए हो मुनाजरा करने के लिए तो गौर से सुन। बैठ के सुनो, हम मुनाजरा करना चाहते हैं, हो गई बात, उनके लोगों से सवाल किया इमाम हसन ने, पहले तुम बोलोगे कि हम बोलें, उन्होंने कहा पहले हम बोलें, क्या बोले, अतबा इब्ने उस्मान सबसे पहले खड़ा हुआ, आए हसन आप तो इमाम अली के कातिब हैं, आप तो खलीफा के कातिब हैं, खलीफा से वो के भाई एक बार बैठ जाइए बस, वो मुझे डिस्टर्ब नहीं हो रहा, बाकी सबको डिस्टर्ब हो रहा था, हम भी डिस्टर्ब हो रहे हैं। अदबा ने कहा ए हसन हमने इसलिए बुलाया है कि हम अपने अमीर से खिताब कर रहे हैं, ये हसन ने इनके बाबा ने खलीफा सुगुन पे कत्ल किया, इमाम पर कैसे कैसे इल्जाम लगाए गए, आपके बाबा को कत्ल किया है और आज हमारा हक पहुंचता है कि हम आपसे इंतकाम, आपसे बदला लें, चूंकि आपके बाबा ने कत्ल किया था और आपके बाबा के अंदर ये खराबी थी। इसके बाद अमरियाज खड़ा हुआ, उसने कहा कि नहीं आप देखिए इल्जाम क्या क्या लगाए जा रहे हैं, और मुत्तफिका किताबों में कोई मांगे का मनाबे तो मैं मनाबे भी दे सकता हूँ, फरीकैन की कुतुब में, कुतुब आमा और कुतुब खासा दोनों में मौजूद है। अमरियाज ने कहा कि सिर्फ आपने उनको नहीं बल्कि आपके बाबा अली ने खलीफा अव्वल को जहर दिया था, क्या इल्जाम लगाया जा रहा है इमाम अली के ऊपर, आपके बाबा ने खलीफे दोगुन के कातिल को जसारत की तो पनाह दी थी। अमरियाज बैठा, ये अकबा इब्न अबी सुफयान खड़ा हुआ और इसने कहा सिर्फ यही नहीं, आपके बाबा अली ने तो कोशिश की थी कि रसूल को भी शहीद कर दिया जाए लेकिन हमने रसूल को बचा लिया, पूरी तरीके से तारीख उल्टी जा रही है, पूरी तरीके से तारीख पलटी जा रही है कि उलट, जो कातिल है उन्हें मकतूल बना दो, जो मकतूल है उन्हें कातिल बना दो, जिन्होंने हिफाजत की उन्हें उस खैमे में डाल दो, जिन्होंने जो उस खैमे के थे उन्हें इधर वाला बना दो, मौकीला ने कुछ जुमले कहे, वली ने कुछ जुमले, जब सब खामोश हो गए अब इमाम हसन ने जवाब देना शुरू किया, जवाब इमाम हसन देखे, इमाम हसन ने कहा कि मैं शाम पहली बार ये कहना मैं इन पांचों को खातिर में ला रही हूं, इसने ये जो मोहरा है आज तो तू है, अगर तू ताकत ना दे तो इनकी मजाल नहीं है कि ये बोले, ये तेरी वजह से बोल रहे हैं तो इसलिए चूंकि तूने ताकत दी है तो अब सुन तू, मैं इनके को इनको तो बोलूंगा नहीं, जवाब जो दे रहा हूं सब तुझे देगा।
आदिमय शान, सबसे पहले आप देख लिया जाए कि मेरा बाबा कौन है, तेरा बाबा कौन है। सबसे पहले आके ताड़ियों को खंगाल लिया जाए, मेरा बाबा कौन है, तेरा बाबा कौन है। एक मरतबा हाकिम शान, तुझे याद है तूने जंग सिफीन के वक्त मेरे बाबा को खत लिखा था और अली को खत लिखे कहा था, आए अली हम लोग एक खानदान के हैं, एक कबीले के हैं, आइए बैठ के बने। ये कबीला भी एक नहीं था, किसी दिन इंशाअल्लाह तफसीलन अर्ज करूंगा। बनी उमैया कबीला बनी हाशिम के रिश्तेदार नहीं थे कि सब पले हुए थे। इमाम अली से उसने बहरहाल कहा, आए अली ऐसा है कि हम लोग एक कबीले के हैं, हम लोग एक खानदान के, बैठ के बात कर लेते हैं। हम एक ही खानदान के, आप भी कुरैश हम भी कुरैश। इमाम अली ने हाकिम शाम को जो जवाब दिया था, कहा ऐ हाकिम शाम जो तू कहता है हम लोग एक ही जैसे हैं। इमाम ने कहा याद रख, कभी उमैया अब्दुल मुत्तलिब जैसा नहीं हो सकता। जमजम की चोरी करने वाले और हैं, जमजम की हिफाजत करने वाले और हैं, खाने काबा का माल चुराने वाले और हैं, किली दारे काबा और हुआ करते हैं। याद रखना कभी अबू सुफियान अबू तालिब नहीं हो सकता। रसूल को कत्ल करने की साजिश करने वाले और हैं, बिस्तर पे औलाद को बदल बदल के रसूल की हिफाजत का मजाक और है। अरे हाकिम शाम हर हाशिम जैसा नहीं है, आज अब्दुल मुत्तलिब जैसी नहीं, तुम अलग हो हम अलग है। वलद महाजिर का तलीक, हिजरत करने वाले और हैं हम हैं, जिन्हें आजाद कर दिया गया था फतह मक्का में वो और हैं। तुमको हमने आजाद किया था, अगर हम चाहते तो तुम्हें कत्ल कर देते। फिर इसके बाद आखिरी में जो इमाम ने कहा, वला शरीक का नसीक, जिनके शजरे पाको साफ हैं वो और हैं, जिनको लाके जोड़ दिया गया है वो और हैं। तुम चिपकाए हुए हो, असल नहीं हो, असल हम हैं अपने आप रिश्तेदार। नकलवार मोहम्मद तुम कह रहे हो रिश्तेदार तुम नहीं हो। इमाम हाशिम याद है मेरे बाबा ने कहा था तुम लसीक हो, लसीक बचा देना, चाहे उसे गोल से चिपकाए, थूक से चिपकाए, कैसे भी चिपके, तुम चिपके हुए हो। लेकिन चिपका तुम्हें लाके लाया गया कुरैश में, तुम नहीं हो, तुम अब्दुल शम्स की औलादी नहीं हो, तुम्हें तो तुर्क से लाया गया था। गुलामे तुर्क है जो पलता पलता अपने आप को बेटा समझने लगा, और होता भी यही है कि जो आए हुए होते हैं वो अपने आप को असली समझने लगते हैं, और जो असली होते हैं उन्हें बाहर का समझने लगते हैं। एक सलावत पढ़ते हैं मोहम्मद और हम हैं असल कुरैश। एक सलावत और है जो ये लोग बोल रहे हैं, जो इन्होंने कलाम किया, तेरा बाबा ऐसा कि जो आया था अब्बास के पास, अब्बास ने अब्दुल मुत्तलिब के पास फतेह मक्का में, और आके कहा था कि बचा लीजिए वरना आज हम कत्ल हो जाएंगे। अब्बास ने कहा था अगर बचना चाहते हो तो अपने 70 खुदाओं को छोड़ना पड़ेगा, इनको छोड़ आओ, काफिर अगर छोड़ देंगे तो इनका क्या करेंगे। अब्बास ने अब्दुल मुत्तलिब का जो जुड़ा था वहां पे, अब मैं उसे अर्ज भी नहीं कर सकता, कहा इसको ले जाओ टॉयलेट में डाल के उसमें बैठ जाओ, ये तो तुम्हारे खुदा है ना, अब इनको खैरबाद कर दो, अब इनको रोक सक कर दो, आओ एक अल्लाह के पास। ये तुम्हारा वाला था जो इतने साल से 70 खुदाओं को पूज रहा था, वो मेरा वाला था जिसने पहले दिन कहा था ऐ रसूल कहिए तो तौरे सुनाए, कहिए तो सबूत सुनाए, कहिए तो इंजील सुनाए, कहिए तो कुरान सुनाए। तुम्हारे वाले हमारे जैसे नहीं। मेरे बाबा के बारे में जब कोई बुजुर्ग खड़ा नहीं हो रहा था, इमाम हसन ने 12-13 फजीलतें बयान की, जब कोई खड़ा नहीं हो रहा था बेसत्य मरहले पे, तो मेरा बाबा था जो कम उम्र के बावजूद बार बार कहता था कि मैं गवाही देता हूँ आप अल्लाह के रसूल हैं, मैं गवाही अम्मा एक है, मैं आपकी मुसलमान मदद के लिए तैयार हूँ, ये फजीलत मेरी है तेरे बाबा की नहीं है। जब शबे हिजरत रसूल को खतरा हुआ तो खतरा ईजाद करने वाला तेरा बाबा था, खतरों से बचाने वाला मेरा बाबा था। जब जंगे बद्र में रिसालत पे खतरा आया तो खतरा ईजाद करने वाला तेरा बाबा था, खतरे से बचाने वाला मेरा बाबा था। जब जंगे उहद में फौज आई थी रसूल को मारने के लिए, रसूल के कत्ल की साजिश करने वाला तेरा बाबा था। जंगे उहद में जब सब भाग गए थे तो रिसालत को
बचाने वाला मेरा बाबा था। जंग खंदक में इमाम हसन ने गुफ्तगू को एक लम्हा और आगे बढ़ाया। जंग खंदक में हम खंदक के इस पार बैठे थे, तुम खंदक के उस पार थे। उधर से अये हाकिम शाम, याद है तेरा बाप अबू सुफियान ऊंट सवार था, तू मारे हुए था। इमाम हसन ने कहा हाकिम शाम याद है रसूल तीनों को देखा तो रसूल ने कहा है परवरदिगार राकिब पे भी लानत हो, कायद पे भी लानत हो, शायद पे भी लानत हो, जो सवार है उस पे भी लानत, जो आगे चलना है उस पे भी लानत, जो पीछे चलना है उस पे भी लानत। रसूल ने इन तीनों पे लानत भेज दी। जिन सवारों पे लानत भेजी जाए वो और होते हैं, और जिस कश्ती को कश्ती नूह कहा जाए वो और होते हैं। सलावत पढ़ते हैं मोहम्मद और बात की तारीख ली जाए हाकिम शाम याद है मालिक इब्ने नुवैरा के लिए भेजा किया था खालिद इब्ने वलीद को, याद है जिन्हें तुम सैफुल इस्लाम कहते हो। ये गए मालिक का कत्ल किया और उसी शक में मालिक की सौजा के साथ बदकारी की। इन्हें सैफुल इस्लाम इस्लाम की तलवार कहते हो। ये सहाबी है जो ज़कात देने गया है, कर्ज कर रहा है, कर्ज करके उनकी सौजा से उसी शक में बदकारी कर रहा है। ये सहाबी है, तुम्हारा साथी है, तुम इन्हें सहाबी कहते हो सैफुल इस्लाम। मुझे उस दास्तान से मतलब नहीं, मानने सुनने का वो तो दास्तान है। उसके आगे रसूल ने तुम्हें बुलवाया था, याद है कि नहीं? तुमने कहला दिया था कि खाना खा रहे हाकिम शाम, रसूल बुलाए और तुम कह रहे हो कि खाना खा रहे, बाद में आएंगे। आम आदमी बुला रहा। फिर रसूल ने दोबारा भेजा, जा बुला के लाओ। तुमने फिर कहा कि खाना खा रहे। तीसरी मरतबा रसूल ने थोड़ी देर के बाद भेजा, जाओ बुला के लाओ हाकिम शाम को। हाकिम शाम नहीं, माविया को बुला के लाओ। उस वक्त तो हाकिम भी नहीं था। तुमने कहा कि जाके मोहम्मद से कहे तो मैं खाना खा रहा हूँ। तीन मरतबा रसूल के हुक्म के खिलाफ वर्जी की। खाना खाना कोई वाजिब नहीं है। हुक्म तो मुस्ताहब नमाज के लिए भी है कि अगर बाप बुलाए तो नमाज तोड़ के जाओ। मुस्ताहब आदमी अगर बाप बुलाए तो नमाज तोड़ के जाओ। तुमने क्या मोहम्मद को अपने बाप जैसा भी न समझा? खाना खाना नमाज जैसा नहीं, लेकिन खाने से भी नहीं गए। फिर याद है रसूल ने क्या कहा था? रसूल ने अपने हाथों को उठा के कहा, अरे परवरदिगार हाकिम शाम का पेट कभी न भरे। अल्लाहुम्म ला तशफा बतनो, रिसालत की दुआ थी कि इसका पेट न भरे। माविया तो रोज आना दरबार में कहता है ना, इतना खाता हूँ पेट नहीं भरता। ये पेट नहीं भर रहा है, ये हालत बद्दुआ है कि पेट न भरे। जिनके लिए पेट न भरने की बद्दुआ की गई वो तुम हो। और जहाँ कजाओं से थोड़ा तनावुल फरमा के एक ही कजा को सबके लिए जारी कर दिया गया वो हमारा खानदान है। एक सलवार पढ़ते मोहम्मद वाली। सिर्फ एक डिबेट काफी है हक को बातिल के लिए। इमाम हसन कैसे हक क्लियर कर रहे हैं, कैसे हक को वाजे कर रहे हैं? नहीं है तारीख का मुतालिया करें, हक खुद वाजे हो जाएगा कौन क्या है। इमाम हसन ने सारी चीजें बयान की। फिर कहा कि इमाम ने एक की तरफ देखा, ये जो बोल रहा है तुम्हारी जुरत से, तुम्हारी दी हुई जुरत से, ये है अम्र इब्न उस्मान। अम्र तुमने क्या कहा कि मैंने और मेरे बाबा ने इमाम का कत्ल किया, मेरे बाबा ने खलीफा का कत्ल किया था, इमाम अली ने खलीफा का कत्ल, तुम कह रहे हो आयाम, और फिर तुम मुझे धमकी दे रहे हो कि हसन आप यहाँ आज कत्ल कर दिया जाएगा। अम्र तुम्हारी मिसाल उस मच्छर की तरह है जो आके खजूर के एक पत्ते पे बैठा
और बैठने के बाद जब उड़ने लगा तो उसने कहा है खजूर अपने आप को संभालना, उड़ने जा रहा हूँ। जैसे होता है ना कि स्कूटर पे या बाइक कोई मोटा आदमी बैठा रहे और उतरने लगे मैं संभालना पलटने जाओ। महाराज तुम्हारी मिसाल उस मच्छर की तरह है जो खजूर के पत्ते पे बैठा जब उड़ने लगा तो उसने कहा है पेड़ संभालना के गिर न पड़ो, हम उड़ने जा रहे हैं। तो खजूर के दरख्त ने पलट के कहा तेरे बैठने ही का पता कहाँ चला था कि उठने की खबर होगी। तू अपनी हैसियत देख, तू अपनी औकात देख, तू जब बैठा था तभी ना पता चली तू मुझे डरा रहा है। जा तारियों को मालूम कर ले, जब वो लेयर टूट ना रही थी ऊंट के इर्द गिर्द की तो कौन था जो नैजा लेके गया था और सारी लेयर तोड़ के रख दी थी। तारीख नहीं पड़ी। फिर मौला मतवज्जे हुए, अमरे आस तुम हो, तुम बोल रहे हो सन के खिलाफ और सलवात पढ़े लतीफ दास्तान। आप एक एक जुमले को सुने और अपने उतरे के परवरदिगार ने क्या नेमत दी है कि किसे मानते हैं और किसका इनकार कर रहे हैं। इमाम ने कहा आपके आस तुम बोलते हो मेरे खिलाफ, तुम्हारा बाप था जो रसूल को ताने देता था अब्तर का, तुम्हारा बाप ही तो था हाशिम ने भाई जो रसूल को अब्तर का ताना देता था। अरे अमर तुम्हारा बाप जो था वो ताना देने वाला था, ताना देने वाले और होते हैं, मिर्ज़ा के कौसर और होते हैं। तुम अल्लाह ने तुम्हें अब्तर कह दिया और आज है कोई अम्बरास जो नहीं है अगर उसे भी कह दो कि तुम तो बिल्कुल जो है औलाद फातिमा लग के तो खुश हो जाएगा, होगा कि नहीं। मौला ने कहा तुम अब्तर वाले हो, हम कौसर वाले हैं, हमारा मुकाबला तुमसे नहीं है। ये तो हो गई तुम्हारे बाप की गुफ्तगू। हमरे हाथ तुम्हारी माँ तुम्हें याद है, तुम्हारी माँ एक और सलवात। हमरे हाथ तुमने हाकिम शाम ने तुमसे एक दिन कहा कि अमरियाज तुम्हारी मशहूर औरत, अमरियाज तुम्हें क्या था, अमरियाज मुझे मालूम है, मालूम है, मुझे मालूम है तुम्हारी अपनी माँ बदनाम औरत थी, बाप तो वो था जो अब तक नारा दे रहा था, माँ वो थी जो बदनाम औरत थी। जब तुम पैदा हुए तो चार लोगों ने दावा किया था मेरा बेटा है, याद है अमरियाज, याद है तुझे तो याद ना होगा, बताया होगा किसी ने, चार लोगों ने दावा किया था कि ये मेरा बेटा है, लेकिन चूंकि तेरी आंखें आज से मिलती थी इसलिए आज का बेटा कहा गया। जिनकी माँ तो है और जिनकी माँ अभी तुम्हारा तो बाप नहीं मालूम था, मुशक्कस नहीं। हमने आस और खुद तुम तुम्हारा अपना वजूद तुम क्या हो, तुमने रसूल के खिलाफ 70 बैत कहे थे, याद है तुमने रसालत के खिलाफ 70 अशआर कहे थे, तो रसूल ने हाथों को उठा के तेरे लिए बद्दुआ की थी। अरे परवरदिगार जितने शेर इसने कहे हैं हर शेर के मुकाबले पे एक लानत रसूल इसके मुस्ताक हो, लानत के मुस्ताक और है गुरूर का मुस्ताक और है। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले, फिर मौला मतवज्जे हुए अतबा इब्ने सुफयान के ऊपर, अबू सुफयान के ऊपर, अतबा तुम मेरे ऊपर क्लेम कर रहे हो, तुम्हें याद है कि पानी किसने पिलाया था, जब खलीफा को घेर लिया गया था तो मेरे बाबा ने मुझे यानी इमाम हसन को, इमाम हुसैन को दो मश्क पानी दे के भेजा था, जाओ खलीफा इस लोगों के घर तक पहुंचा दो। और तारीख ने लिखा है इसमें हमने पानी पोछा ताकि वो प्यासे न रहे, हमने पानी पोछा तुम इल्जाम लगा रहे हो, तुम्हारी तारीख पूरी भरी हुई है दुश्मनी आने पर। ऐ वलीद तुम गुफ्तगू कर
रहे हो, तुम्हारे लिए तो कुरान की आयत है। कुरान कह रहा है नबी, जब कोई फासिक उसके बोले तो मैं तो कुरान फासिक कह रहा है, फासिक की आयत कुरान में है। यानी वलीद के साथ कुरान अब तक कर रहा है, वलीद फासिक था और फासिक है। वलीद तुम अली के खिलाफ बोलोगे क्यों? न बोलोगे इसलिए कि अली पीने के जुर्म में तुम्हें 80 कोड़े मारे थे, और 80 कोड़े मारेंगे तो तुम अली के खिलाफ बोलोगे। अरे मदीना तुम क्यों ना बोलोगे? तुम तो ज़हरा को जलाने में किरदार अदा किया, तुम क्यों ना बोलोगे हमारे खिलाफ? ऐ मुकीरा तुम सब दुश्मन हो, फिर अगर कह रहे हो कि अली ने कत्ल किया था तो दुनिया का कौन सा कानून है कत्ल बाप करे तो सजा बेटे को दी जाए? अगर इतना ही मत मेरे माशर में आके मेरे बाबा से सवाल कर लेना, मैं तो बेटा हूँ, तुमने मेरे ऊपर तो इल्जाम नहीं लगाया। गुफ्तगू तमाम हो रही, हाकिम शाम का मैं कुछ बोलूं तो आपको लगा ये सारी बात खत्म कीजिए। आपके लिए भी कुरान में आयते हैं, हमारे लिए भी कुरान में आयते हैं, आपके लिए भी आयतें नाजिल हुई, हमारे लिए भी आयतें नाजिल हुई। इमाम हसन का सच कहता है तेरे लिए भी आयते हैं, मेरे लिए भी आयते हैं, लेकिन तेरे लिए लानतों की आयते हैं, हमारे लिए नमाजुल्लाह है, हमारे लिए इन्नल्लाह व मलाइकतुह है। लानत की आयत के मिज़दाक और होते हैं, सलावात की आयत के मिज़दाक और हुआ करते हैं। एक और सलावात पढ़ते हैं, बस खत्म कर दी गुफ्तगू। चाहा उन्होंने कि दीन को पामाल किया, इमाम हसन की तस्दीक करने की कोशिश, नबी करीम की तस्दीक करने की कोशिश, जो कई मरतबा मैं मजलिसों में अर्ज कर चुका हूँ, कुरान को कमजोर बनाने की कोशिश। आवाज दी जाती थी कोई वही नहीं आई, कोई रसूल नहीं आया, कोई कुरान की आयतें नहीं आई। ये सारी कोशिशें सुन्नत रिसालत के खिलाफ थी। हुसैन ने आवाज दिया, मैं सुन्नत को बचाने के लिए इकदाम कर रहा हूँ, मैं सुन्नत को बचाऊंगा। सिर्फ सुन्नत ही नहीं, हुसैन इंसानियत को बचाएगा, हुसैन इंसानियत को बचाएगा। करबला के मैदान में जितने मसाले, जितनी मुसीबतें, ये सिर्फ अहले बैत के जानने वालों को नहीं रुलाती। करबला की कितनी ऐसी मुसीबतें हैं जो इंसान को रुलाती हैं। जब करबला की तारीख कोई पढ़ता है तो एक बार जहन में ख्याल तो आता होगा, चलो बाकी सब जवान थे, बाकी का तुमने शहीद कर दिया, जंग करने आए थे, लेकिन जिसे हाथों पे लाया गया था कि इसे पानी पिला दिया जाए, वो असर तो इस काबिल भी नहीं था कि अपना दिफा कर सके। आज भी जब कोई जनाब सुनता है ना, यही पूछता है आखिर इसे किस जुर्म में मार दिया गया, किस खता में मार दिया गया, पानी नहीं देना था पानी ना देते, इस बच्चे की क्या गलती थी। हुसैन करबला में कुछ ऐसे अफराद को लेके आए थे जो हकानियत करबला की दलील बन गए, जो हकानियत करबला की बात उलमा कहते हैं करबला एक पूरे एग्रीमेंट का नाम है जो परवरदिगार से हुसैन ने किया है, लेकिन कोई एग्रीमेंट बगैर मोहर के एतबार नहीं पाता है। करबला में जितने शहादा हैं ये सब हाथ हैं, अली असगर उस मोहर का काम करते जो है तो छोटी लेकिन करबला को एतबार दे रही है, दास्तान करबला को मोतबर बना रही है, असगर दास्तान करबला को एतबार दे रहे। हुसैन ने सिर्फ अली असगर को नहीं लिया, हुसैन एक 4 साला बच्ची को भी लेके आए। दुनिया सवाल करेगी ना, अगर तुम्हें बैत चाहना था तो जब हुसैन को शहीद कर दिया तो अब तो सकीना को पानी पिला दिया जाए, यतीमों जैसा बर्ताव किया जाए, लेकिन तारीख यही कहती है सकीना ने जुलजना को रुखसत कर दिया। इंतजार कर रही है शायद मेरा बाबा आता हो, शायद मेरा बाबा आता हो। सारा देर न गुजरी थी, घोड़े की आवाज सुनी, सकीना तेरे खैमा पे आ गई, हाय मेरा बाबा आ गया, हाय मेरा बाबा आ गया। लेकिन अब जो देखा जुलजना आया है, जीन पहनी हुई, बागे कटी हुई, बाबा नजर नहीं आता। ये तो न पूछा मेरे बाबा का क्या हुआ, सकीना मंजर समझ गई, जुलजना की पेशानी पे खून को देखा, सवाल बस एक किया, ए बाबा के घोड़े इतना बता दे, हल सुते आबी अमृत ला दशाना, मेरे बाबा को पानी मिला था कि नहीं मिला।
बाबा को रक्ष कर चुकी, लेकिन अब भी यतीमा हुई है, शकीना कर रही है। मैंने देखा है यतीमों को पेश है, अभी उधर की खवातीन आती होंगी, शकीना के सर पे दस्त शब्द फेरेंगी। ए बच्ची सब्र करो, तुम्हारा बाबा शहीद हो गया, लेकिन रिवायत ऐसे करती है, अश्किया दर्दा दादा करुए, किसी ने को हर छीने, कोई तमाचे मारता है, कोई ताजियाने लगाता है। बच्ची बेचैनी के आलम में फौज आता का एक शख्स कहता, मैंने देखा जलते हुए खैमे से एक चार साल बच्ची निकली, दामन में आग लगी हुई है, मर्दन की तरफ दौड़ी चली जा रही है, कभी आवाज देती है ए चचा कहाँ हो, कभी कहती है बाबा कहाँ हो। मैंने देखा दामन में आग लगी, मैं पीछे पीछे गया, घोड़े से उतरा, दामन की आग को बुझाया, बच्ची ने देखा ए शख्स कुछ नर्म दिल मालूम पड़ते हो। मैंने कहा हाँ हाँ, कोई ख्वाहिश हो तो बयान करो, बहुत प्यासी हो मुझे पानी दे दो। ये कहता मैंने अम्मा शुक्र से कूजे में पानी निकाला, कूजे को बच्ची के हवाले किया, बच्ची अपने कूजा ले गई, लेकिन फिर मक्तल की तरफ आगे बढ़ी, कहाँ जा रही हो। मेरे घर का दस्तूर है, पहले बच्चों को पानी पिलाते हैं, फिर बड़े पानी पीते, हाय मेरा 6 महीने का। मसाइब जनाबे सकीना में पूरी तारीख खंगाल लीजिए, कहीं पे ये नहीं मिलता सकीना ने कब जी भर के खाना खाया, सकीना को कब इतना पानी मिला कि सकीना की प्यास बुझ गई हो। और फिर ऊपर से जब ना तो प्यास की शिद्दत और होती है, प्यास और कभी शाम की तारीकी में शाम होते होते जब परिंदों को जाते हुए देखती थी, ऐ भूमि अम्मा ये परिंदे कहाँ जा रहे हैं, ऐ मेरी लाडली अपने वतन को जा रहे हैं, सारे परिंदे अपने वतन को, भूमि अम्मा हमें वतन जाना कब नसीब होगा। जानते मसला क्यों है, सकीना वतन जाना क्यों चाहती है, इसलिए कि अगर दौरान सफर किसी को तकलीफ हो जाए, किसी का इंसान दुनिया से रुखसत हो जाए ना, तो अपना दर्द बयान करने के लिए घर वालों को तलाश करता है। सकीना की ख्वाहिश थी अभी वतन जाऊंगी, बहन से जरा से कहूंगी ए बहन तुम मदीने में रही, तुम नहीं जानती सकीना ने क्या क्या मसाए बर्दाश्त किए। नानी उम्मे सलमा से बोले नानी ए दादी सकीना ने बड़े मसाए बर्दाश्त किए, सकीना वो वतन जाने की तमन्ना लिए हुए दुनिया से रुखसत हो गई। सैयद सज्जाद ने ले जाके सुल्तान शाम में दफन कर दिया, रिहाई मिली, सारी मीरासें आने लगी, चादरें आई, बीवियों ने एक एक चादर को लेना शुरू किया, सारी चादरें तकसीम हो गई, एक चादर बची, जनाबे ज़ैनब ने उस चादर को लिया, लेके सुल्तान शाम में गई, तुरपत पे चादर को रख दिया, रिहाई मिल गई, बच्ची चलो मदीना जाना नसीब हुआ, हाय सकीना तुम्हारी। मातम हुसैन, सभी नौजवानों से गुजारिश है कि अंदर तशरीफ ले आएं, जनाब शेरू साहब से गुजारिश है कि माइक पर तशरीफ लाएं, नवाखानी का सिलसिला आगे बढ़ाएं। या हुसैन, सभी नौजवानों से गुजारिश है कि वो अंदर आ जाएं इमाम बारगाह में। या हुसैन,
या हुसैन अब अजब बार आ जाए माता हो गए जनाबे मुख्तार ने शिमर को कैद किया है और उससे सवाल किया है कि तूने करबला में इमाम हुसैन के साथ क्या किया, तो शिमर की जबानी शिमर मुख्तार से क्या कह रहा है सुनेंगे इंशाल्लाह साथ। जब शिमर से सवाल ये मुख्तार ने किया उससे पूछा कतले शहर दी का वाकया अब सरका के कहने लगा शिव दे आया अब सर झुका के कहने लगा शिव रहा हुसैन तीरों के दर में तड़पता रहा हुसैन तीरों के दर में तड़पता रहा हुसैन ऐशिल क्या हालत थी उस वक्त हुसैन की जब तूने उन्हें शहीद किया। जनाब मुख्तार पूछ रहे हैं और शिव्र डरा हुआ कैसे जवाब दे रहा है मुलाहिज़ा करेंगे। इतने बदन पे तीर थे जिनका मैं भी नहीं हूँ तेरे पे
के आबिदे मुझ तर
गुजरती है के दिल
बड़े माजरत के साथ आखिरी तक सुन लें। जनाबे ज़ैनब यहीं से अपनी बात को खत्म करती है, मुलाजा करें। अंजुमन नजरी करारी अब आपके सामने नवा खान से निकलेगी, बस ये जरूरत मालूम करते रहें या आप सही अकेली रह गई भाई की बहना।
आबिद जा रहे गया रे शाम से सूरे मदीना पीए साथ आबिद जा रहे तबर्रुख जब दिया ज़ालिम ने लाकर तबर्रुख जब दिया ज़ालिम ने लाकर तबर्रुख जब दिया ज़ालिम ने लाकर उसमें एक नन्ही चादर मिली चादर मगर बच गई आबिद जा रहे प्यारे शाम से सूए कोई कोठे न बरसाए
जिंदा में रहना उन्हीं के साथ आग बिछा रहे दया रे शाम से सूखे मदीना उन्हीं के साथ आग बिछा रहे बाजी है गई ममकून तनहा बाजी है गई ममकून तनहा वो बाजी है गई ममकून तनहा जिसे ख्वाहिशी की जाने की मदीना न जा पाई वतन तन से वो दुखिया गिरते हैं। दे दे कुछ गाली शक्ति
करते हो मर जाते
ये हम अगर हुसैन का बना ये तरबियत का नतीजा है। हमने आगोश मादर से लिया हुसैन हुसैन तरबला सीखा है। लेकिन इसलिए कि माशाल्लाह आप उसकी बारगाह में बैठे हैं जो महबूब हवाइल है, जो सत्ता हरम है, जो काबू हुसैन है, जो सत्ता हरम है, जो सकीना की पास है। लेकिन खतरा पढ़ू उसकी बबल अल्लाह आप सबको वाजिब पास के घरों की जरा तस्वीर फरमाए। अल्लाह आप सबको करम लाए और अल्लाह की जरा तस्वीर फरमाए। इसलिए मैं फितरत अभी तो पढ़ पाता हूँ, इसलिए कि जाते हुसैन को लोग जाते थे ना, ज्यारत करबला को जाते थे ना, इतनी आसानी से नहीं ये अलादारी हम तक आई, इतनी आसानी से नहीं आई, इतनी मामूली तरीके से नहीं आई। इसके लिए लोगों ने कुर्बानियां दी है, इसके लिए लोगों ने शायद कुर्बान किया है। मैं रवायत पढ़ू, एक चौवन था जाते हुसैन के लोग अपना शाला रखते थे, जब हुकूमत ने और देखा और हुक्म दिया का दोनों शाले कलम करवाएगा वो ज्यारत हुसैन को जाएगा। जब अलादारी और बोली तो हुआ अब अपने साथ जो ज़ियारत हुसैन को आएगा वो अपने साथ एक फिदिया लेके आएगा। क्या मतलब का एक बच्चा कम किया जाएगा दूसरा ज़ियारत हुसैन को जाते एक बच्चा को ज़ियारत को जाएगा। बस ये सुनना था एक आशिक हुसैन एक मौला की चाहनी उठी क्या हुआ क्या हुआ ने कलाम दिया है कल तो कुर्बान होगा हो जाएगा। हाँ कहा तुम्हारा फिदिया का अच्छा सुना था बच्चों को लिया अरे माँ के सामने बच्चे के गर्दन पे तलवार चली माँ ने फरियाद की अरे इधर बच्चे के जनाजा जमीन पर गिरा माँ कब्रे हुसैन हो मगर मगर अभी आया और मैं तो वंदन सुनाऊं जाकर पहले
Thank you.
कहते तेरो के सैयद अबरार है पुरार कहते तेरो के सैयद ज़्यादा
दाढ़ी बना हुआ है घर में सब बराबर इंस्टाग्राम सत्तर व्हाट्सएप फेसबुक जितने पढ़ा ना यूट्यूब में कहते फिर सैया से अब रार है